हार्ट साउंड। ठीक है, सो अब हम लोग डिस्कस करेंगे एक टॉपिक, क्या कहते हैं उसको, दैट इज कॉल्ड हार्ट साउंड या हार्ट बीट्स। फाइन, सो हमारा टॉपिक क्या है, हार्ट बीट्स। यस्टरडे आत्मन भाई, यू नो आत्मन भाई, आत्मन भाई को याद है स्कूल वाला? तो ही नो वाज सर। आत्मन, जान ना तुम्हारे टेनर जो मोटा है कि गोल गुलाबी लटा। चलो, तो वो क्या है, वो देख के बोल रहा है सर ये आप किन को पढ़ा रहे हो हार्ट बीट? मैंने बोला 10th को। तो वो डर गया, तो बोला है, तो समझ रहे हो। चलिए, तो इनको हम कहते हैं ऑस्कल्टेशंस। ओके, तो व्हाट आर हार्ट बीट्स रेफर टू एज ऑस्कल्टेशंस। नाउ detected with the help of कौन सा, बोले हाउ डू वी डिटेक्ट हार्ट बीट? स्टेथोस्कोप। Yes, stethoscope, which was discovered by Laennec, Laennec। इन्वेंटेड होना चाहिए। एक ही बात है, इन्वेंटेड डिस्कवर्ड में उतना बड़ा कोई टेंशन नहीं है। ओके, इन्वेंशन हम कम कम क्या कहेंगे, जो आइडिया जिसका है। ओके, सो देयर इज ए कंट्रोवर्सी अबाउट डिस्कवर्ड मतलब क्या है, वी नो, ये एस्टेब्लिश हो चुका है कि वही उसके पीछे है। बट इन केस ऑफ योर इन्वेंशन, तो उधर हम लोग क्या लिखेंगे, ओके, वी विल राइट, तो डिस्कवरी ऑफ क्या, हमारा जो स्टेथोस्कोप, वी विल कंफर्म। ओके, तो डिस्कवरी ऑफ स्टेथोस्कोप जो है, सो दिस इज बाय रीन थिफाइल लेनेक। ये एक फ्रेंच फिजिशियन है। ओके, ही इज ए फ्रेंच फिजिशियन, समझ रहे? तो इसीलिए लेनेक, तो उसके बारे में हम थोड़ा डिटेल लिख देंगे इन रेड। चलिए, सो इसीलिए इसको हम लोग रेड में लिख देंगे। सो रीन थिफाइल हायासिंथ लेनेक was a French physician who invented the stethoscope. Using this new instrument, he investigated the sounds made by the heart and lungs and determined that his diagnoses were supported by the observations are made during autopsies. चलो, तो since we have confirmed, we can change it to invented. Okay, because invention है कि नहीं वो हमें थोड़ा confirm करना पड़ता है। चलिए, सो अब हमने कंफर्म कर लिया, तो हम लिख सकते हैं उसके बारे में नाउ। तो अब, तो व्हाट आर द टू हार्ट साउंड्स, देयर आर, ओके, तो देयर आर फोर हार्ट साउंड्स। ओके, देयर आर फोर हार्ट साउंड्स, but but out of them only two are, okay, only two are clearly heard with the help of क्या, with the help of the stethoscope। ठीक है, तो हमारा चार हाउट साउंड होता है। ओके, ओनली टू आर ऑडिबल, the rest two, okay, the rest two are actually rumbling sounds। ठीक है, वो रम्बलिंग साउंड से वो सुना ही नहीं देता है।
चलिए, तो नाउ कौन कौन सा साउंड से बताइए, बोलिए। तो नंबर 1 इज फर्स्ट हार्ट साउंड। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? लब। लब। ओके, लब। तो लब, तो थोड़ा फैला के बोलना पड़ता है। ओके, फर्स्ट हार्ट साउंड या लब। नाउ अब ये कब होता है? इट इज प्रोड्यूस्ड एट द टाइम ऑफ, क्या याद करके बताइए, कार्डियक साइकिल में किस स्टेज में ये साउंड प्रोड्यूस होता है? फटाफट भाई, साउंड जो है वो आपका हर समय कब प्रोड्यूस होगा? जब वाल्व्स क्लोज होते हैं। इज इट ऑडिबल टू यू? यस सर। यस सर। तो बताइए, तो चुप हो क्यों? तुमको बोला था ना चुप नहीं बैठना है। तो बताइए। सो इट इज So जब प्रोड्यूस एट द टाइम right ऑफ atrial राइट फाइट, ventricular valve। नॉट राइट फाइट। आपको वो तो दोनों सेम ही है, अलग अलग थोड़ी होता है। एवी वाल्व के कारण है या सेमिलुलर वाल्व के कारण है, ये आप सोच। एवरीवन। बस। तो AV इट इज valve। प्रोड्यूस एट द टाइम ऑफ आइसो आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। ओके, स्टेज। तो it is produced at the time of isovolumic contraction stage of क्या? ventricular systole। तो समझ रहे हो? तो ventricular systole का जो आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन स्टेज है, उसमें ये साउंड प्रोड्यूस होता है ना। इट इज okay, it is produced due to the closing of क्या? ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ क्या? एट्रियो वेंट्रिक्युलर valves, है कि नहीं? इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट backflow of blood from ventricles to atria। समझ रहे हो? तो एक्चुअली क्या होता है, जब आपका आइसोवॉल्यूमेट्रिक स्टेज होता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल का, ब्लड वापस जाने का कोशिश करता है किस तरफ? टुवर्ड्स द हार्ट, टुवर्ड्स द एट्रिया। तो वेंट्रिकल से ब्लड एट्रिया की तरफ जाता है। तो वो वेस्टेज ऑफ टाइम है एंड ब्लड है, इसीलिए हम लोग वाल्व्स को बंद कर देते हैं। सो दिस प्रोड्यूसेस द लब साउंड। ओके, इट टेक्स लॉन्गर ड्यूरेशन। इसलिए आप इसको जब प्रोनाउंस करोगे, कैसे करोगे? लब, इस तरह से करोगे। इट टेक्स लॉन्गर ड्यूरेशन। तो ठीक है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? जो लॉन्गर ड्यूरेशन। चलिए और बोलिए। तो समझ में आया? तो ये आपका लॉन्गर ड्यूरेशन होता है ना। उसके बाद हमारा दूसरा कौन सा साउंड है? बोलिए। डप। तो द सेकेंड साउंड इज डप। तो अब डप कब होता है? सो ये आपका सेम आइसोवॉल्यूमेट्रिक होता है। नाउ इफ यू आर लिसनिंग, ओके, तो अगर आप सुन रहे हो, मैं आपको एक साउंड सुनाने का कोशिश कर रहा हूं। प्लीज पे हीड।
आर यू एबल टू हियर? नो सर। No, sir. सुनाई दिया? नो सर, तो सुनाई नहीं देता सर। सुनिए। बोलिए, सुनाई दिया? नो सर। एक्चुअली ओह सॉरी सॉरी, मैंने शेयर नहीं किया है तो शायद इसलिए सुनाई नहीं दे रहा होगा। अब सुनिए। इज इट हार्ड? यस सर। हाँ, हाँ हाँ सर, सुनाई दिया। यस सर। इसका साउंड थोड़ा क्लियर नहीं आ रहा है शायद। चलो, आई कैन हियर इट वेरी क्लियरली। मे बी साउंड का हम लोग सेम एज सिस्टम्स करते हैं, तो देखते हैं अभी सुनाई देता है कि नहीं आपको। नहीं, पता नहीं क्यों बंद हो गया ये। चलो इसको फिर दोबारा खोलते हैं। दे रहा है सुनाई? नो एक्चुअली सर। हाँ, नो सर, कुछ एक्चुअली वो सुनाई नहीं दे रही। ईयरफोन में लगा रहा हूँ ना, तो सुनाई दे रहा है। बट देखते हैं एक और चीज। इन ईयरफोन इट इज वेरी क्लियरली ऑडिबल। If you put a stethoscope over the chest, you'll usually hear something that sounds like सुनाई दे रहा है? lub dub, lub dub, यस सर। over and over again with each cardiac cycle or heartbeat. Now, the question is, where does this sound come from? Right side, sex with the fifth, squeeze it out. ये आपका S1, caused by the atrioventricular valves closing at the beginning of systole. ये आपका नहीं है, वो हार्ट साउंड। नहीं, वो दिख नहीं रहा है, तो वी शुड नॉट वेस्ट टाइम। बट आई वाज एबल टू हियर एक्चुअली। स्पीकर में वो सुनाई दे रहा है। आई डोंट नो व्हाई इट इज नॉट ऑडिबल ऑन दैट साइड। सो स्पीकर नाउ इज इट ऑडिबल माय वॉइस? यस सर। Yes, sir. एक्चुअली क्या है ना, जब मैं लगाता हूँ तो मैंने शायद वीडियो ऑन नहीं किया है कि है क्या, पता नहीं। तो आप लोग इसको सुन सकते हो। इस पे यू कैन डू व्हाट, यू कैन हाइड वीडियो का। आप जाके इधर मार देना विकिपीडिया में, वो सुन सकते हो आप। उसका साउंड एक जगह दिया होता है, वो अलग से सेटिंग्स, इमेजेस वीडियोस न्यूज नहीं। तो इधर सुनाई दे रहा है। मैंने एक्चुअली वेरी क्लियरली ऑडिबल टू मी विद द, हाँ। आर एबल टू लिसन? नहीं। नो सर। एक्चुअली आप लोग क्या करना, यू डू वन थिंग, व्हेन यू गो टू, आई एम ट्राइंग टू शेयर द स्क्रीन आल्सो। तो वो एक्चुअली इसमें इन योर ये बहुत हेल्पफुल है। बट आई थिंक इट इज नॉट ऑडिबल। नॉर्मल स्पीकर में मेरे को भी सुनाई नहीं दे रहा है।
है कि नहीं? तो सो अभी ये को अभी तक सुनाई दे रहा है समझ रहे हो? बंद हो जा। So it is very clearly audible to me in the speaker, but not with the help of your in the earphone, but not with the help of your what? With the help of your जो normal speaker of the, जब मैं ईयरफोन हटा दे रहा हूँ तो नहीं सुनाई दे रहा है। चलिए, तो इसलिए अगर आप लोग क्या करो, आप लोग जाके विकिपीडिया में मार देना एंड उधर आप क्लिक करके सुन सकते हो। ठीक है, चलिए, सो नाउ लेट्स गो बैक। तो ये आपका हार्ट साउंड नंबर 1 है। तो वो एक्चुअली किस समय होता है? दैट इज विथ रेस्पेक्ट टू योर इवन स्टेथो में सुनने का भी एक आर्ट होता है। हर कोई स्टेथो में सुन नहीं पाता है। ओके, यू हैव टू लर्न हाउ टू एक्चुअली लिसन। ओके, चलिए, तो इसलिए फर्स्ट हार्ट साउंड हो गया। अब हम लोग डिस्कस करेंगे क्या? सेकेंड हार्ट साउंड। ओके, इसको हम लोग क्या प्रोनाउंस करते हैं? डप। तो ये धड़ सा साउंड है, डप। वो क्या है? लब डप, लब डप, लब डप। तो डप एक इंस्टेंट साउंड है, बट वो थोड़ा फैलता हुआ साउंड है। ठीक है, तो इसीलिए इसको भी हम लोग वही कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। क्या इतना लिखेंगे? फाइन। तो when is dub produced actually? So it is produced at the time of उल्टा। तो हर समय याद रखेंगे दोनों ही आपका आइसोवॉल्यूमेट्रिक स्टेज में होता है, बट यहाँ कॉन्ट्रैक्शन स्टेज में क्या होगा? रिलैक्सेशन। ओके, तो आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, ओके, स्टेज ऑफ जॉइंट डायस्टोल। ओके, जॉइंट डायास्टोल, ये गारंटेड क्वेश्चंस में है आपका। तो आइसोवॉल्यूमेट्रिक स्टेज ऑफ जॉइंट डायास्टोल। तो इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ कौन सा वाल्व? सेमीलुनार Semilunar. valves in order to protect the backflow of blood from the क्या? respective aortae back into the ventricles। ठीक है, तो वेंट्रिकल से ब्लड वापस ना आ जाए, इसलिए हम लोग क्या करते हैं? आपका सेमिलुनर वाल्व्स क्लोज कर देते हैं। एंड जब आप ये क्लोज कर देते हो, आपको कौन सा साउंड सुनाई देता है? डप। ठीक है, इट इज एन इंस्टेंट साउंड। इट टेक्स शॉर्टर ड्यूरेशन but is a louder sound। ठीक है, but out of them वो एक लाउडर साउंड है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ हम लोग बीमारी डिस्कस करेंगे ना। सुनिए, अगर वाल्व्स प्रॉपरली बंद ना करें, ओके, तो आपका हैव यू हर्ड, मम्मी जब खाना बना रही होती है, अगर प्रेशर कुकर का लिड ठीक से नहीं गिरा है तो किस तरह का साउंड होता है? बोलिए। या पानी कहीं लीक कर रहा है तो किस तरह का साउंड होता है? गेस करिए। सो उसी को हम लोग डिस्कस करेंगे, कार्डियक मर्मर। ठीक है, कार्डियक मर्मर ये एक डिजीज ऑफ द हार्ट बीट है। तो अब उसमें आप सुनिए। सो इस केस में क्या होता है? अभी आप यू ट्राई टू हियर इट। लब पढ़िए, मैं जो लिख रहा हूं उसको पढ़िए, पढ़ो क्या लिखा है मैंने। Lubs dup. हाँ, फिर से पढ़िए।
Left step. नहीं, बीच में स्पेस है ना, तो ये Left step. लप्स, तो ये क्या होता है, एक हिसिंग साउंड है। जैसे आपका कौन सा स्नेक है उधर, हिसिंग साउंड। तो विच स्नेक प्रोड्यूसेस ए हिसिंग साउंड, इट इज द मोस्ट dreaded snake of America. बोलिए, डू यू नो विच स्नेक प्रोड्यूसेस ए, Anaconda. नो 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 नो, एनाकोंडा नहीं, वो आपका जो बैकग्राउंड में हम लोग हिसिंग साउंड देते हैं, तो एक्चुअली रैटल स्नेक। तो समझ रहे हो, तो रैटल स्नेक जब अपना जो स्किन शेड करता है, वो एक उसका एक टेल रीजन में वो शेड नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए द एंटायर स्किन इज नॉट शेड, द टेल रीजन में जो है वो शेड नहीं होता है। तो इसलिए जब वो 20-30 बार शेड कर लेता है, एक झुनझुना सा एक स्ट्रक्चर प्रोड्यूस होता है, दैट इज कॉल्ड रैटल। तो समझ रहे हो, तो एक झुनझुना सा स्ट्रक्चर प्रोड्यूस होता है, उसको कहते हैं हम लोग रैटल। तो ये जो रैटल है, ये आपका एक हिसिंग साउंड देता है, बुझला। सो दैट इज द केस, तो इसका नाम है रैटल स्नेक। नाउ इट प्रोड्यूसेस ए हिसिंग साउंड। नाउ आई एम ट्राइंग टू शेयर इट विथ यू। आप देखिए, आप दिख रहा है आपको ये वाला चीज, हाँ। Yes, sir. Sir. So now let us try to hear that sound. Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, ये देखिए आ रहा है, is a good discouraging alarm. These snakes scare predators with it, and in general, any species that is it audible? the combination of tone, rhythm, and volume in some sound चलेगा sir. catch one's attention. As a rattle Is catches it a baby's audible? attention. Yes, sir. But these sounds can seriously alter the state of mind of anyone who listens to them. Alarms make all of us nervous. They're repeated sounds with the right frequency they are. ये देखिए Fear ये आ doesn't रहा allow है, us to see beyond that. And the most surprising fact about these snakes, what's truly incredible, is how this reptile has been able to develop its extraordinary rattle, ये a रहा। unique device among living beings. Certain ophidians, ones even more primitive than the rattlesnake, also move their tails when they feel threatened or aroused. And on certain soils, they also produce noise. Although it's not, सुनाई दिया, how did it evolve? It seems to be made of skin left over from. But what about the rattle? सुनाई दिया। How did it evolve? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. That It is seems to called be made the of skin left over rattling from successive sound. sheddings, accumulated over the animal's most recent scales. Oh, it is used as the base of an instrument. चलिए, so How would this accumulation of skin be used initially when it didn't? चलिए, तो समझ में आया। तो ये उसका एक रैटलिंग साउंड होता है। तो इसमें आपको भी क्या सुनाई देगा, एक रैटलिंग साउंड। तो उसी को हम लोग क्या लिख रहे हैं, हिसिंग साउंड। तो नाउ अब आपका जो लबुश डब सुनाई दे रहा है, इसमें क्या प्रॉब्लम है, कहाँ लीक हो रहा है साउंड या ब्लड। सो इट इज प्रोड्यूस्ड, हाँ बोलो बोलो, बोलते रहो। Sir, atrioventricular valves में लीक हो रहा है। Yes. So it is produced due to the क्या, improper closing of valves, and so blood tends to leak back, some blood, okay, and so some blood tends to leak back into the
atria. Okay, so this produces the क्या hissing sound. This produces the hissing sound. तो समझ में आया? तो आपको क्यों hissing sound सुनाई दिया? Because of what? You are able to hear the hissing sound. That is because of what? Improper closure. Okay? Improper closure. तो इसलिए ढंग से बंद नहीं हो रहा है. तो जब ढंग से बंद नहीं हो रहा है तो व्हाट हैपेंस? सो उस केस में आपका एक हिसिंग साउंड प्रोड्यूस होता है. क्लियर? सो दैट इज द कंसेप्ट. ठीक है. सो इसीलिए जो हमारा हार्ट वाल्व्स है वहाँ आपका अलग अलग तरह का प्रॉब्लम्स है. ओके, तो उसमें एक तो ये वाला कंसेप्ट है. तो दिस इज कॉल्ड योर हार्ट वाल्व डिजीजेस. तो यहाँ आपका लीक कर रहा है. व्हाट? दिस इज द लीकेज. आ गया समझ? तो ये आपका है. सो এটা লেখা আছে আমার না. It is produced the improper closing of AV valves. AV valves. ठीक है. तो इधर ना अब यहाँ देखिए. ओके, चलिए अब सेकेंड पॉइंट. तो सेकेंड में अभी आप देखिए प्लीज. मैं फिर उसको फिर कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं. आप बोलते रहिए कि किस में प्रॉब्लम है. ओके, नाउ अब आप देख रहे हो नाउ प्लीज रीड इट. एक सेकेंड. इज इट विजिबल टू यू? मैंने क्या लिखा है? Yes, Yes, sir. sir. हाँ, अब पढ़िए मैंने क्या लिखा है. पढ़ो. Lub dups. हाँ Lub dups. हाँ, और थोड़ा फैला लिख कर सुसु कर. लब डप, लब डप, लब डप, लब डप. तो यहाँ कहाँ गड़बड़ हो गया? सेमी लूनर. Semilunar. So it is due to improper closing of SLV, and so some blood tends to leak back into the into the ventricles from the respective aorta. तो समझ रहे हो? तो फ्रॉम द रेस्पेक्टिव aorta. अंडरस्टूड? तो ये आपका SLV गड़बड़ है. ये उसका इंडिकेशंस है. नाउ एक और प्रॉब्लम देखा जाए. ओके, थर्ड प्रॉब्लम. तो थर्ड प्रॉब्लम में आपको सुनाई दे रहा है. पढ़ते जाइए. Now keep reading what I am writing. हाँ, पढ़ते जाइए. क्या लिखा मैंने? Lups dups. हाँ Lups हाँ dups. हाँ. तो कहाँ गड़बड़ हो गया? Both semilunar valves and Semilunar. atrioventricular valves. तो अब हार्ट गए हो. समझ में आया? इसलिए आपको अब इमीडिएटली क्या करना पड़ेगा? यू हैव टू ऑर्डर ए हार्ट. सो नाउ ऑल द वाल्व्स आर लीकिंग. अंडरस्टूड? तो सारा का सारा वाल्व्स लीक कर रहा है. तो इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द व्हाट? इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ व्हाट? both AV valves
Okay, AV valves and semilunar valves. Okay, तो इसीलिए this is also producing a hissing sound. आ गया मजा? तो ये आपका क्या है? दिस इज कॉल्ड कार्डियक मरमर. फाइन, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? कार्डियक मरमर. नाउ उसके बाद हमारा एक अनदर फिजियोलॉजी है, दैट इज डिस्कस्ड एज ब्लड प्रेशर. है कि नहीं? तो अब हम लोग का हार्ट का काम खत्म. तो अब हम लोग डिस्कस करेंगे ब्लड प्रेशर. सो बेसिकली अभी तो ब्लड प्रेशर जो है, तो it is the pressure exerted by blood on the blood vessels. Okay, on the blood vessels. कौन सा? On the major blood vessels. ठीक है, it is a pressure exerted by blood on the major blood vessels. It is written as 120 by 80 millimeter of mercury. Okay, so it is written as 120. Okay, इसको नॉर्मल हम लोग बीपी कहते हैं. Now it is measured with the help of क्या? Sphygmomanometer. ठीक है, so it is